नमस्ते सर, मैं भीमसेन राणा, पित्ती ऑटो, सैमसंग स्मार्ट प्लाजा, बीकानेर से एसईसी। आज हम बात करेंगे सर सैमसंग के नए 2021 के लाइनअप के फ्रेंच डोर फ्रिज की, जो कि 4 डोर का फ्रिज होता है। और आइए बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके पहले फीचर की। इसका पहला फीचर है कन्वर्टिबल फ्रीज़र। इसमें जो फ्रीज़र दिया गया है, इस फ्रीज़र को अपन जो है वो कन्वर्ट भी कर सकते हैं। और इसको जो कन्वर्ट करने पर आपको जो है वो बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको इसमें एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाएगा। और उसके अलावा इस फ्रीज़र को आप अगर विंटर में भी यूज़ करते हैं तो आप बिजली की बचत भी इसमें कर पाएंगे। और उसके अलावा इस फ्रीज़र में जो है वो 2 ड्रॉवर्स दिए गए हैं, जिसमें आप अपने सुविधा के अनुसार जो है वो ड्रॉवर्स को यूज़ में ले सकते हैं। स्लाइड वाइज जो है इसमें आप उसको कर सकते हैं। उसके अलावा इसमें जो आइस मेकर दिया गया है वो भी मूवेबल है, तो आप उसको जब बर्फ़ जमानी हो तो आप उसको रख सकते हैं, नहीं तो आप अदर कोई आइटम भी आप उसमें उसकी जगह रख सकते हैं। उसके अलावा अपन अब बात करेंगे दूसरे फीचर की। तो दूसरा फीचर जो है वो सैमसंग की ट्रेडमार्क टेक्नोलॉजी है, जिसका नाम है ट्विन कूलिंग प्लस। जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, इस जो ट्विन कूलिंग प्लस है उसका मतलब ये है कि दोनों पार्ट की जो कूलिंग है वो अलग अलग रहेगी। दोनों पार्ट में, दोनों कंपार्टमेंट में जो है वो अलग अलग फ़ैन और अलग अलग इवेपोरेटर लगे होते हैं। तो इससे बेनिफिट ये होता है कि किसी भी पार्ट की जो स्मेल है, किसी भी पार्ट की जो ऑर्डर है, वो किसी पार्ट में मिक्स नहीं होती। यानी कि फ्रीज़र पार्ट की जो ऑर्डर है वो फ्रिज पार्ट में मिक्स नहीं होगी, और जो फ्रिज पार्ट की मिक्स ऑर्डर है वो फ्रीज़र पार्ट में मिक्स नहीं होगी। ठीक है। तो और उसके अलावा इसमें एक और बेनिफिट है कि इसमें जो ह्यूमिडिटी जो रिटेंशन है वो इसमें 50% जो है अप टू 50% तक रहेगी, जिससे इसमें आपके वेजिटेबल है, फ्रूट्स है या आपके अदर फूड आइटम्स है, वो भी इसमें जो है वो आपके लंबे टाइम तक फ्रेश रहेंगे। और उसके अलावा बात करें इसके तीसरे फीचर की, तो इसमें तीसरे फीचर में बात करेंगे इसके डिज़ाइन की। तो इस बार इस फ्रिज के जो डोर्स हैं उसको बहुत ही ज़्यादा फ्लैट किया गया है। और उसके अलावा इसमें एक जो है इसकी जो इसमें जो है वो फिंगरप्रिंट रेजिस्टेंट फिनिश दी गई है, जिससे बेनिफिट ये होगा कि इसमें किसी प्रकार के गंदे मार्क्स नहीं लगेंगे और आपका जो फ्रिज है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। और इसी प्रकार से इसको जो छोटे किचन्स होते हैं उसके हिसाब से भी इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से डिज़ाइन किया गया है। 580 लीटर का ये जो फ्रिज है वो जो अपने अभी स्मॉलर किचन्स हैं उसमें भी ये बहुत ही जो है वो लुक जो इसका रहेगा वो बहुत ही प्रीमियम लुक उसमें आपके किचन को देगा ही। उसके अलावा इसमें जो है मिनिमल वाटर डिस्पेंसर दिया गया है, और इसमें जो हिडन डिस्प्ले भी दी गई है, बहुत ही मिनिमल डिज़ाइन में जो है वो आपको इसमें हिडन डिस्प्ले भी अवेलेबल होगी। उसके बाद में बात करेंगे इसमें चौथे पॉइंट की। तो चौथा पॉइंट जो है वो है पावर कूल और पावर फ्रिज। पावर कूल और पावर फ्रिज जो प्रोसेस है वो उसके लिए इस फ्रिज के अंदर दो डेडिकेटेड बटन दिए गए हैं। अगर आप इस बटन को 3 सेकंड तक प्रेस करते हैं तो पावर कूल और पावर फ्रीज प्रोसेस जो है इसमें एक्टिवेट हो जाती है। अगर बात करें पावर कूल प्रोसेस की, तो पावर कूल प्रोसेस में अगर आप जैसे ही पावर कूल प्रोसेस आप एक्टिवेट करते हैं तो ये नॉर्मल मोड के कंपैरिजन में आपको 116 मिनट जो है 116 मिनट जो है आपको पानी या कोल्ड ड्रिंक आपको जल्दी ठंडा करके देगा। और अगर बात करें पावर फ्रीज की, तो ये आपको 24 से 25 मिनट जल्दी जो है वो आपको ये बर्फ़ जमा के देगा। ठीक है। और अब बात करते हैं इसके पांचवें पॉइंट की। तो पांचवा पॉइंट जो है वो है इसमें मिनिमल वाटर डिस्पेंसर। जैसा कि डिज़ाइन में बात की थी अपन ने, मिनिमल वाटर डिस्पेंसर का यही काम है कि बिना डोर खोले आप इसमें पानी जो है वो ले सकते हैं, और इसमें जो है वो आपके फ्रिज की कूलिंग लॉस भी नहीं होगी। उसके बाद में बात करेंगे छठे पॉइंट की। तो छठा पॉइंट में आपको मिलेंगे लार्ज क्रिस्पर्स और डोर बीन्स। तो लार्ज क्रिस्पर जो है इसमें आपके जो है वेजिटेबल और फ्रूट्स जो हैं उनको आप बहुत ही जो है ज़्यादा मात्रा में आप इसमें स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें लार्ज क्रिस्पर दिए गए हैं। एक क्रिस्पर जो है या एक बॉक्स जो है वो लगभग 21.7 लीटर का है। तो आप इसमें ज़्यादा मात्रा में जो है वो जो है सब्जियां और जो फ्रूट्स हैं वो आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करें इसकी डोर बीन्स की, तो डोर बीन्स भी इस बार बड़ी हैं, तो इसमें भी आप 2 लीटर साइज़ की जो स्टैंडर्ड की जो बोतल्स हैं वो भी आप ज़्यादा मात्रा में स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद में बात करेंगे लास्ट पॉइंट की, सातवें पॉइंट की, जो कि है डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। जैसा कि डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में होता है, कन्वेंशनल कंप्रेसर की कंपैरिजन में इस टेक्नोलॉजी से आप जो है वो 50% जो है बिजली की ज़्यादा बचत करते हैं, क्योंकि इसमें जो इसका जो कंप्रेसर है वो 7 वेरिएबल स्पीड पे काम करता है और आपकी बिजली बचाता है। उसके अलावा इस कंप्रेसर की जो वारंटी है वो 10 साल की है, और इसको VDE से 21 साल की जो सर्टिफिकेशन है वो प्राप्त है। थैंक यू।